यंग जनरेशन जो जनता है ना, वो आज से क्या है, कल से छुट्टी स्टार्ट हो गई है, तो वो सारी गायब होगी, तो मैं एक्सपेक्ट कर रही थी कि बहुत सारे यंग लोग आए। ओम नमस्ते, आप सबका बहुत बहुत स्वागत है और आचार्य जी का बहुत बहुत स्वागत है। मैंने ग्रुप में आचार्य जी का संक्षिप्त परिचय भेज दिया था, फिर भी मैं यहाँ पर एक बार आप सबके लिए पढ़ना चाहूँगी। आचार्य हरि प्रसाद जी इज अ स्पिरिचुअल गाइड एंड रेजिडेंट प्रीचर एट आर्य प्रतिनिधि सभा अमेरिका, ऑर्डेंड मिनिस्टर ऑफ हिंदू वैदिक रिलीजन धर्माचार्य एंड वैदिक पुरोहित। He has delivered Vedic Pravachans all across in all the states of India, abroad, New Zealand, United States and Malaysia. Acharya ji specializes in Vedic Karmakand, Ved Path, Ved Parayan, Sanskrit teaching, Pravachan and Yoga. He has authority on Darshan Shastras, that is Vedic philosophy, literature of Maharshi Dayanand Saraswati, Upanishads, Gita and extensive knowledge of Ayurveda. Proficient in hosting and conducting online learning programs, he has language proficiency in Hindi, Sanskrit, English and Telugu. And I believe many of you have joined his online programs and have got benefited from it. Certified Vedic Hindu priest by Arya Pratinidhi Sabha America, with authorization to solemnize marriages and perform the sanskars in USA. Acharya ji has good grasp of Vedic principles, Vedas, Upanishads, Gita and Sanskrit grammar. He is a versatile speaker and orator, well known in Vedic world because of his easy to grasp pravachans and ability to connect with the audience. Acharya ji is committed to promoting Vedic dharma and has delivered number of spiritual sermons. He is actively involved in passing an acquired knowledge and conducts several short courses in Sanskrit Sambhashana, Panini grammar, Vedic philosophy and yoga. Many devotees across the world have benefited from Acharya ji's special guidance and services. Aur aaj ye hamara saubhagya hai ki hame Acharya ji ko sakshat sunne ka avsar prapt hua hai. तो आप लोग इसका लाभ उठाएं और आचार्य जी लोका
अनुग्रह वेशलीन मनसा यत्न समाधियतां लोकानुग्रह पेशलीन मनसा यत्न समाधियतां ॐ शांति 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 सभीभ्यो नमः। आज के इस पावन सत्संग में उपस्थित आप सभी लोगों को मैं हृदय से नमन करता हूँ, प्रणाम करता हूँ। एक सेंटेंस आयुर्वेद का है, मैं चाहता हूं आप सभी उस सेंटेंस को रिपीट करें। आप तैयार हैं? Especially young generation, if you are here, I request you to repeat the word, the sentence from the Ayurveda. Very short sentence. सब मिलकर के बोलिए। कृष्णो ही लोको। बुद्धिमतां आचार्यः कृष्णो हि लोको बुद्धिमतां आचार्यः। आप लोगों ने कभी इसको सुना? Have you ever heard that word, that sentence, कृष्णो हि लोको बुद्धिमतां आचार्यः? The word Acharya means a teacher, a guru, a mentor. Buddhimata means of the wise persons. जो भी बुद्धिमान लोग हैं, उन बुद्धिमान लोगों का एक आचार्य है, एक टीचर है। और वो टीचर कौन है? कहा कृष्णो ही लोग। कहा All this universe and all the events, all the incidents that occur in this universe are the teachers for the wise persons. ये सारा का संसार एक गुरु है, एक आचार्य है। जो भी सीखता है इसी संसार से सीखता है। But there is one condition. आप सभी लोग देखते हैं ना, टीवी की कीमत लिखेंगे 5,000, उसके ऊपर एक छोटा सा स्टार होता है और नीचे लिखेंगे conditions applied, कुछ conditions. Conditions क्या है? First of all, I should be ready to be a student. मैं पहले अपने आप को एक विद्यार्थी, एक जिज्ञासु बनाने के लिए तैयार हो। यदि मैं अपने आप को एक स्टूडेंट बनाने के लिए तैयार हूं तो ये सारा यूनिवर्स मेरे लिए एक टीचर है। न्यूटन ने किससे सीखा? ग्रेविटी की थ्योरी किससे सीखा? इसी यूनिवर्स से सीखा। देयर इज नो टीचर। आर्किमिडीज ने किससे सीखा? इसी नेचर से सीखा। तो हमारे प्राचीन शास्त्रों ने कहा कृष्णो ही लोको बुद्धिमतां आचार्यः। दिस इज वन ऑफ द एस्टैब्लिश्ड फैक्ट्स। ये एस्टैब्लिश्ड फैक्ट है। तो मैं ये वाली बात आपसे क्यों कह रहा हूं, खास करके यंग जनरेशन के लिए ये वाली बात मैंने कहनी थी, थोड़ा सा सोचिए। ये यूनिवर्स क्या है? दिस इज द क्रिएशन। यूनिवर्स क्या है? दिस इज द क्रिएशन। रिमेंबर वन थिंग, यूनिवर्स इज नॉट द क्रिएटर, बट द यूनिवर्स इज ए क्रिएशन। इफ देयर इज ए क्रिएशन,
there would be one creator. If there is no creator, there is no creation. मेरे सिर के ऊपर जो पंखा घूम रहा है, बोलो वो क्रिएटर है या क्रिएशन है? क्रिएशन है। तो यदि ये पंखा एक क्रिएशन है तो उसका कोई क्रिएटर होगा, होगा या नहीं होगा? यदि कोई प्रोडक्ट है, there would be a producer. यदि प्रोड्यूसर नहीं है तो प्रोडक्ट तैयार नहीं हो सकता। तो ये सारा का सारा यूनिवर्स एक क्रिएशन है, तो उस क्रिएशन के पीछे एक क्रिएटर होगा। यू कैन गिव एनी नेम यू विश टू द क्रिएटर। मैं कहता हूं द नेम ऑफ द क्रिएटर इज एक्स, ओके आई एम हैप्पी विद द नेम। Someone says, no, I am ready to give the name of the man. Name of the creator is Alpha. Okay, do I have it with that name? किंतु हमारे प्राचीन शास्त्रों ने उसको एक नाम दिया, परमात्मा, ईश्वर, भगवान, ओम, ऐसे कुछ नाम दिया। अब यहां पर इस क्रिएशन का क्रिएटर परमात्मा, क्रिएशन का क्रिएटर कौन है? परमात्मा। पर यहां पर छोटा सा फर्क है, वो फर्क क्या? जब दुनिया के अंदर हम किसी क्रिएशन और क्रिएटर को देखते हैं, दे आर नॉट यूनाइटेड फॉर एवर, द बोथ एंटिटीज आर नॉट यूनाइटेड फॉर एवर। The both entities are not associated forever. For an example, I have these glasses, this pair of glasses, right? A creation. इस creation का जो creator है, जो manufacturer है, इसे बनाने के बाद में इसके साथ वो जुड़ा हुआ है क्या? नहीं। He cannot be ever associated with this product. जो ह्यूमन है, जो मैन्युफैक्चरर है, जो क्रिएटर है, वो अपने क्रिएशन के साथ ever connected, ever associated नहीं हो सकता। पर परमात्मा अपने क्रिएशन के साथ ever associated है, ever connected है, एंड एवर इनसेपरेबल है। आप प्रोडक्शन और प्रोड्यूसर को सेपरेट नहीं कर सकते, अलग नहीं कर सकते। माला बनाने वाला और माला दोनों अलग है, खाना बनाने वाला और खाना दोनों अलग है, किंतु ये यूनिवर्स एंड क्रिएटर ऑफ द यूनिवर्स दोनों अलग अलग नहीं होंगे, वो दोनों मिंगल है, एवर कनेक्टेड है, एवर एसोसिएटेड है। तो यहां पर आकर के हमारी फिजिकल साइंसेस को टर्न लेते हैं स्पिरिचुअलिटी की। फिजिकल साइंस, रिलीजन एंड स्पिरिचुअलिटी, इन तीनों के बीच में थोड़ा सा अंतर है, आज हमें उसे समझने का प्रयास। Having some water in your palm and consuming it, sipping it, drinking it, अपने हथेली में थोड़ा सा पानी लेकर के पानी पीना, how kind of activity it is, what kind of activity it is just a physical activity. हथेली में थोड़ा पानी लिया, मैंने पी लिया, ये कैसी activity है? Physical activity. But we have to convert this physical activity into religious activity. That is the progress of the soul. Soul ka progress kya hai? Body ka progress hum inches ke andar napenge. Par soul ka progress kaise napenge? Sochiye. तो सोल का प्रोग्रेस को नापने का तरीका यह होगा, हम
एक फिजिकल एक्टिविटी को एक रिलीजियस एक्टिविटी के अंदर ट्रांसफॉर्म करेंगे, राइट? तो जब आप पानी पी रहे हैं, चलिए मेरे लिए भी पानी रखा गया, मैं इस पानी को ऐसे पी लूंगा, वो एक फिजिकल एक्टिविटी है। किंतु मैंने क्या किया, ओम अमृतो बस्तरणमसी स्वाहा, मैंने पानी ऐसा नहीं पिया तुरंत, उसको कहते धीमे लिया, उसको प्यार से देखा और बोला ओम अमृतो बस्तरणमसी स्वाहा। अब ये एक्टिविटी जो वायल एगो विच वॉज अ फिजिकल एक्टिविटी, नाउ दैट हैज बीन ट्रांसफॉर्म्ड इनटू द रिलीजियस एक्टिविटी, अब ये धार्मिक एक्टिविटी बन गई है। इसके साथ अब श्रद्धा जुड़ गई है, अब यही एक्टिविटी एक धार्मिक एक्टिविटी बने। तो हमारे एंसेस्टर्स ने क्या किया, हमारे एंसेस्टर्स ने इस फिजिकल यूनिवर्स को पढ़कर, उनकी एक्टिविटीज को समझकर, सोल के ग्रोथ और अपलिफ्टमेंट के लिए उन्होंने उन फिजिकल एक्टिविटीज को रिलीजियस एक्टिविटीज में बदला। ध्यान देना, फिजिकल एक्टिविटी कैन प्रोवाइड ओनली कंफर्ट, फिजिकल एक्टिविटी कैनॉट प्रोड्यूस द पीस। फिजिकल एक्टिविटी आपको कभी शांति नहीं दे सकती, लाख कोशिश करो, फिजिकल एक्टिविटी आपको सुख दे सकती है, कंफर्ट दे सकती है। तो हमारी लाइफ सुख से नहीं चल सकती है, उसके साथ साथ एक पीस, एक मेंटल कंफर्ट बहुत जरूरी है। तो हमें वो मेंटल कंफर्ट, हमें वो जो मेंटल पीस है वो कहां से मिलेगा, वो मिलेगा रिलीजियस एक्टिविटीज से। तो हमारे प्राचीन आचार्यों ने, ऋषियों ने, इस जो गुरु है, दो गुरु होते हैं, दो प्रकार के गुरु है, दो प्रकार के टीचर्स है, दो प्रकार के आचार्य है। एक आचार्य का नाम है यूनिवर्स, दूसरे आचार्य का नाम है द सोर्स ऑफ नॉलेज मीन्स द वेदास। तो दो प्रकार के गुरु इस संसार के अंदर है, दो प्रकार के टीचर्स इस संसार में है। मॉडर्न साइंस ने इस यूनिवर्सिटी को टीचर मानकर इससे सीखना शुरू किया, और स्पिरिचुअल पीपल ने वेद को टीचर मानकर उससे सीखना शुरू किया। जब आप यूनिवर्स से सीखते हैं, वहां पर वो होते हैं ना ट्रेल एरर एंड करेक्शन, वहां का प्रोसेस क्या है, वहां का प्रोसेस है हम पहले ट्रेन करेंगे, फिर उसके अंदर आए हुए एरर को देखेंगे और उस एरर को करेक्ट करेंगे, फिर एक नया फॉर्मूला बनाएंगे, फिर उस नए फॉर्मूला को फिर इंप्लीमेंट करेंगे, फिर उसके एरर्स को ड्रॉबॉक्स को फिर से हम फीडबैक को लेंगे, फिर उसको करेक्ट करते जाएंगे। तो यहां पर ट्रूथ की ओर हम इवेंचुअली जाएंगे। फिजिकल यूनिवर्स से जो ट्रूथ हमें मिलता है वो ट्रूथ इवेंचुअली हमें मिलता है, किंतु वेदों से जो नॉलेज हमें मिलता है वो अल्टीमेट ट्रूथ है। तो उसे लेबोरेटरी के अंदर जाकर के जांचने की जरूरत नहीं है। फॉर द सेक ऑफ माय सेटिस्फेक्शन आई शुड गो टू द लेबोरेटरी टू चेक इट, टू टेस्ट इट, वो मेरे सेटिस्फेक्शन के लिए है। किंतु वेद रूपी गुरु से जो नॉलेज हमें मिलता है वो फिल्टर्ड है, वो इंटरनल है,
एक्टिविटी को रिलीजियस एक्टिविटी बनाने के लिए हमने उसी वेद का सहारा लिया, वेद मंत्र का सहारा लिया, उसको हमने रिलीजियस एक्टिविटी के अंदर कन्वर्ट किया। तो अभी तक क्या बात हुई इसको थोड़ा सा समझ सकते हैं। नंबर वन, इस संसार में दो प्रकार के गुरु हैं, दो प्रकार के टीचर्स, एक जगत दूसरा है वेद। जगत को जब हम देखेंगे उसको एक क्रिएशन के रूप में देखिए, उसको क्रिएटर के रूप में कभी मत देखिए। जगत क्रिएटर नहीं है, एक क्रिएशन है। तो हर क्रिएशन के पीछे एक क्रिएटर को देखने का जो विजन है वो हमें डेवलप करना है, वो हमारे अंदर डेवलप होना चाहिए। तो तब हम फिजिकल साइंस से रिलीजियस साइंस की ओर आगे बढ़ पाएंगे, तब हम कंफर्ट से पीस की ओर बढ़ पाएंगे, सुख से शांति की ओर बढ़ पाएंगे। और इन दोनों गुरुओं का एक गुरु और है, दोनों गुरुओं का एक गुरु और है, वो गुरु कौन है? स्वयं परमात्मा। आज तक आप लोगों ने योग दर्शन के बारे में बहुत पढ़ा होगा, आचार्यों से बहुत सुना होगा, स्वयं आपके आचार्य जी जो सुपठित विद्वान हैं उनके मुख से भी बहुत सुना होगा, सर्वेषाम अपि गुरुः कालेन अनगच्छेदात्। ट्रेडिशनली हम पूर्वेषाम अपि गुरुः परमात्मा को जो कहते हैं, एटर्नल टीचर पूर्वेषाम अपि गुरुः, हम अपने टीचर का टीचर, उस टीचर का टीचर, उस टीचर का टीचर ऐसा लेते हैं हम। किंतु एक नया मीनिंग आज अपने दिमाग में लेने का प्रयास कीजिएगा। तो बेसिकली दो गुरु है इस संसार में, एक जगत एक वेद, तो दो गुरु है। इन दोनों गुरुओं को बनाने वाला एक गुरु है। जगत को किसने बनाया? सब सत्य विद्या, इट मींस वेद। और जो पदार्थ विद्या से जाने जाते हैं अर्थात ऑल ऑफ द यूनिवर्स, इन सबका आदि मूल परमेश्वर है। आप यहां से नॉलेज पकड़ो, यहां से नॉलेज पकड़ो, किंतु इन दोनों का आदि मूल, द एटर्नल अल्टीमेट सोर्स, परमेश्वर है। इसलिए सह पूर्वेषाम अपि गुरुः, आप जब क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में चलते हैं संसार में, इसका ये शिष्य है, इसका ये शिष्य है, इसका ये गुरु है, इसका ये गुरु है, ऐसे क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में आप बैक इंजीनियरिंग करके चले जाएंगे, जिस पॉइंट पर हम पहुंचेंगे वो आदि स्रोत, वो आदि मूल परमेश्वर है ना। तो इन दोनों का गुरु परमात्मा है, किंतु उससे प्राप्त होकर के परंपरा से हमारे पास विद्या आई है, उस विद्या के अंदर एक विद्या है धार्मिक विद्या। यहां समझिए, शायद स्वामी विवेकानंद जी ने भी ये बात कही थी, साइंस विदाउट धर्म इज ब्लाइंड। धर्म को छोड़ करके जो साइंस है वो अंधा है, एंड द धर्म विदाउट साइंस इज लंगड़ा। वो धर्म जो एग्जैक्टली साइंस से अलाइन नहीं हो पाता है वो लंगड़ा है, वो आगे नहीं जाने वाला। इसलिए दोनों का परफेक्ट प्रोपोर्शन के साथ बैलेंस और जो एसोसिएशन है वही वास्तविक धर्म है, वही वास्तविक स्पिरिचुअलिटी है, उसे ही हमें अपने लाइफ में एस्टैब्लिश करना है। तो चलिए एक एक एक्टिविटी के अंदर, एक एक रिचुअल के अंदर जो साइंस है उसकी बात मैंने शुरू की थी, कृष्णो ही लोगो बुद्धिमता आचार्य आध्यात्म।
अब एक छोटा सा एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं। आप लोगों को उड़द मालूम है? उड़द उसका कलर क्या है? काला। नाइस। आप लोगों को मूंग मालूम है? उसका रंग क्या है? ग्रीन। हरा। आप लोगों को मूंगफली मालूम है? पीनट्स। उसका कलर क्या है? लाइट पिंकिश। मैंने क्या किया, इन तीनों को पानी में भिगो दिया। ओके, सुबह उठकर के मैंने जब ऐसा किया, द यूनिफॉर्म द ड्रेस ऑफ ऑल दीज एडिबल्स गॉट डिवाइडेड। मैंने बाहर से देख करके जिसको काला समझा, After peeling the dress of the lentils, अंदर से उसका रंग क्या निकला? ओके। मैंने मूंग के ऊपर जो हरी ड्रेस थी मैंने उतार दी, अंदर से क्या निकला? अरे उसके बाद मूंगफली के ऊपर जो ड्रेस थे मैंने वो ड्रेस हटा दी, अंदर से क्या निकला? सफेद। तो if I am wise enough, कृष्णो ही लोगो बुद्धिमता आचार्य, वो भगवान जब सब अंदर से सफेद है, बाहर से कोई काला कोई हरा कोई पीला कोई पिंकिश गुलाबी क्यों है? बाहर से आपने अलग अलग पेंटिंग क्यों कर दी? मूंग के ऊपर ग्रीन पेंटिंग क्यों? उड़द के ऊपर काली पेंटिंग क्यों? क्यों किया? सोच। तब जाकर के परमात्मा कहेंगे, अरे मेरे प्यारे बेटे, कहा है ना ऋषियों ने, कृष्णो ही लोगो बुद्धिमदाम आचार्य, ये मूंग का छिलका, ये मूंगफली का छिलका टीचर है, तुम्हारी अकल काम करती है, समझो कि टीचर ये तुम्हें कुछ मैसेज दे रहा है। अब तुम लैबोरेटरी में ले जाओगे, केमिकल्स डालोगे, इसकी क्वालिटीज, इसकी प्रॉपर्टीज, इसकी केमिकल प्रॉपर्टीज जानने की कोशिश करो। कोई जरूरत नहीं है लैबोरेटरी में ले जाने की। मैंने सबके ऊपर एक कोड लगाया है, कोडिंग डिकोड कर लो, बैठे बैठे बात समझ लो, ध्यान से बातों को समझना। मैंने अपने हाथ में एक सीड लिया, बीज सीड, मैंने जमीन में ऐसा फेंका, क्या किया सीड को? जमीन में फेंक दिया। आई नेवर ट्राई टू एस्टैब्लिश द सर्टेन प्रॉपर ओरिएंटेशन ऑफ ए सीड इन द सॉइल। माटी के अंदर सीड को रखते समय मैंने कभी उस सीड का ओरिएंटेशन देखा ही नहीं। आपने कभी देखा सीड का ओरिएंटेशन? मैं उसको सही तरीके से रखूं ताकि उसका जो रूट है वो नीचे चले जाए और उसका स्प्राउट है ऊपर आ जाए। आपने कभी ऐसी कोशिश की? आपने ऐसे 100 चीजें फेंक दी, कोई चीज ऐसे पड़ गई जमीन में, कोई ऐसे पड़ गई, कोई ऐसे पड़ गई, कोई ऐसे पड़ गई, कोई ऐसे पड़ गई, कोई ऐसे पड़ गई। There is no orientation. हमने randomly फेंक दिया। Randomly soil के अंदर thrown seeds में से हमने कभी ऐसा नहीं देखा, उसके sprouts soil के अंदर नीचे चले गए हो और उसका sprout आसमान की ओर आया हो। कभी आपने ऐसा देखा? मैंने कहा परमात्मा ये क्या है? परमात्मा दोबारा यही कहते हैं, कृष्णो ही लोगो बुद्धिमता आचार्य, समझो क्या हो रहा है यहाँ पर। तो तब मैंने एक आचार्य जी के मुंह से सुना, ओम अग्नये स्वाहा, ओम सोमाय स्वाहा।
इस सृष्टि में परमात्मा का हवन हमेशा चल रहा है। मैं हवन से पहले आना चाहता था, आ नहीं पाया। जब मैं आ रहा था हवन को बाहर जा रहा था, ठीक है, हमारा हवन खत्म होगा। भगवान जी का हवन कभी खत्म होता है क्या? नहीं। प्रलय में भी खत्म नहीं होता। आचार्य जी ने बताया, जैसे आपने अग्नि में आहुति डाली अग्नये स्वाहा, परमात्मा ने भी इस सृष्टि में अग्नि की आहुति डाली। किसमें? अंकुर में। किसमें बोलिए? अंकुर में, बीज में नहीं, अंकुर में। अंकुर माने द स्प्राउट, द स्टेम, स्प्राउट में। फिर परमात्मा रुक गए क्या? फिर कहा ओम सोमाय स्वाहा। अब परमात्मा ने सोम की आहुति डाली। किसकी आहुति? कहां डाली? जड़ में। किसमें? जड़ में। सोम का स्वभाव है नीचे की ओर जाना। सोम का क्या स्वभाव है? नीचे की ओर जाना। एक ड्रॉप आप इस सरफेस के ऊपर डालिए, सोम जल तत्व जो है उसको आप एक सरफेस के ऊपर डालिए, किस ओर जाएगा वो? नीचे की ओर। सोम का स्वभाव है नीचे की ओर जाना, अग्नि का स्वभाव है ऊपर की ओर जाना। परमात्मा ने स्टेम में अग्नि की आहुति डाली। इसलिए आप सीड को कैसे भी डालो, सीड से निकलने वाला स्टेम ऊपर की ओर जाएगा, अग्नि तत्व है। आप सीड को कैसे भी डालो, सीड से निकलने वाली जड़ नीचे की ओर जाएगा, क्योंकि सोम तत्व है। और कितनी ब्यूटीफुली सेम चीज हमारे हवन में ईश्वर ने दिया। ओम अग्नये स्वाहा, ओम सोमाय स्वाहा। इन दोनों के बीच में प्रॉपर बैलेंस होगा तभी प्रजा होगी, तभी ऐश्वर्य होगा। अग्नि शोमीयम इदम जगत, ये सारा का सारा जगत अग्नि और सोम का खेल है। सारा जगत क्या है? अग्नि और सोम का खेल। अग्नि और सोम ठीक ठीक है, सारी साइंस ठीक ठीक काम करेगी, सारे प्रोडक्ट्स ठीक से काम करेंगे। अग्नि और सोम का रेशियो प्रोपोर्शन यदि बिगड़ जाएगा, हर चीज बिगड़ जाएगी। तो उसी अग्नि शोमियम को हमारे ऋषियों ने दो गुरुओं से जानकर, एक गुरु है वेद, एक गुरु है जगत, इन दोनों गुरुओं से जानकर इन रिचुअल्स के माध्यम से हमें दे दिया। तो दिस इज हाउ we convert the physical activities into the religious activities. पर बात यही समाप्त नहीं होती है। तो हमने और एक एक्सलेंसी को अटेन करना है, और एक उन्नति को प्राप्त करना है। वो उन्नति क्या है? Now how I can transform my religious activities into the spiritual activities? End of the day, I am a spirit. End of the day, I am a soul. मैं आत्मा ही हूं पर आत्मा ही रहूंगा। तो उस आत्मा तत्व को कैसे जानना है, इस रिलीजियस एक्टिविटी को स्पिरिचुअल एक्टिविटीज में कैसे बदलना है, तो उसके लिए है। तो मैं ओम अमृतोपस्तरणमसि इसको समझ जाऊं, इसे कॉम्प्रहेंड कर, इसके ऊपर टोटल कॉम्प्रहेंशन को पा जाऊं मैं और लाइफ में उसको इंप्लीमेंट करूं, तो मेरी फिजिकल एक्टिविटी
रिलीजियस एक्टिविटी में और रिलीजियस एक्टिविटी स्पिरिचुअल एक्टिविटीज में कन्वर्ट हो जाती है। तो अगली बार जब आप आचमन करने के लिए बैठे तो आप ये फीलिंग लेकर के बैठिए, एक सिंपल फिजिकल डीड को मैं इवेंचुअली एक स्पिरिचुअल डीड के अंदर बदल रहा हूं, बदल रही हूं। इसके पीछे फिर बहुत सारी सेंसेस काम करती है। मैं थोड़ा सा आपको और समझाना चाहूंगा, What happens if I am totally aligned with the measurements of the nature? What happens if I am totally aligned with the measurements that are created by human beings? सोचिए इस बारे में। आप सभी ने सुना होगा उषाप्पा, सुना उषाप्पा, क्या मतलब है इसका? सुबह उठकर के पानी पीना। कल कोई समझदार बिजनेसमैन आएगा, कोई ब्रांड ही उतारेगा, पानी का नाम भी रखेगा उषा पानी, और कहते देखा हमारे प्राचीन आचार्यों ने कहा कि उषा पीना चाहिए, तो मेरा पानी पी लो। ऐसा नहीं है। उषा पानी का मतलब है सुबह सुबह उठकर पानी पीना है। मैं सुबह उठकर के बर्तन धो रहा हूं, वेरी नाइस। मैं सुबह उठकर के मैं अपना व्हीकल धो रहा हूँ, दैट इज नॉट सो नाइस। मैं सुबह उठकर के वॉशिंग मशीन में डाल करके मैं अपने कपड़े धो रहा हूँ, बढ़िया। चेहरा धो रहा हूँ, मुंह धो रहा हूँ, बट व्हाट अबाउट द इंटरनल ऑर्गन्स? उन इंटरनल ऑर्गन्स की सफाई मैं कैसे करूँ? उन आंतड़ियों की इंसिस्टेंस की सफाई में कैसे करूं? तो इसके लिए कहा कि ठीक है उषापान रात का रुक करके उषापान करना चाहिए। अब द मिलियन डॉलर्स क्वेश्चन इज हाउ मच वाटर आई हैव टू कंज्यूम। आप मुझे भी बता दीजिए सुबह उठ करके कितना पानी पीना चाहिए। कोई आइडिया है आप लोगों को? वन ग्लास, दो गिलास। अच्छा चलिए, मेरे पास एक इतना गिलास है, एक इतना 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 बदला है, एक इतना है, एक इतना है, एक इतना, कौन सा गिलास पीना है मुझे? अच्छा, अब गिलास से हटके लीटर पे आ गए। ओके, नाउ द मेजरमेंट ऑफ गिलास इज एलिमिनेटेड। अब हम क्या आ गए? स्टैंडर्डाइज्ड मेजरमेंट्स के ऊपर आ गए ना, ठीक है। अब स्टैंडर्डाइज्ड मेजरमेंट के ऊपर आकर के हम कहते हैं कि आधा लीटर पीना चाहिए, एक लीटर पीना चाहिए। ओके, आधा लीटर पीना चाहिए, एक लीटर पीना चाहिए। पर मेरा बेटा 3 साल का है, पिला दो से 1 लीटर सुबह उठा करके। आप लोगों ने कहा सुबह उठ करके 1 लीटर पानी पीना चाहिए। एक आदमी है 4 फीट का, एक आदमी है 5 फीट का, एक आदमी है 6 फीट का, एक आदमी है 3 महीने का बच्चा, एक 3 साल का बच्चा, एक 30 साल का जवान, सबको 1 लीटर पिला दो। If I am aligned with the measurements that are created by human beings, it will be problematic. Krishno hi loko buddhimatam acharyah. Nature ke andar creator ne jin measurements ko establish kiya hai, un natural measurements ko, proportions ko theek se dekhi. उसको ठीक से देखिए। जब मैं शायद 4th ग्रेड में या 5th ग्रेड में पढ़ रहा था, हमारे टीचर ने बताया था मेरा हाथ कितना बड़ा है, मेरा हाथ कितना बड़ा है, आपको भी बताया था क्या? मुट्ठी, फिस्ट। जब मैं छोटा सा था क्या मेरी फिस्ट, मेरी मुट्ठी इतनी थी? नहीं।
छोड़ी थी, तब मेरा आउटकम भी आज मैं बड़ा हो गया, मेरी बुद्धि भी बढ़ गई और मेरा आउटकम भी बढ़ गया। सो दिस इज द नेचुरल प्रोपोर्शन। ये क्या है? एक नेचुरल प्रोपोर्शन है। तो नेचर में, नेचर के अंदर परमात्मा ने ये जो नेचुरल प्रोपोर्शन बिताया है उसको देखना है। एक आयुर्वेद के आचार्य ने बताया कि आचार्य जी लीटर, गिलास, कप, औंस सब छोड़ दो। मैंने कहा फिर मैं क्या करूं? उन्होंने कहा अष्टांजलि जल। क्या कहा? अष्टांजलि। अपनी अंजलि से आठ अंजलि के लिए पानी, एक दो तीन। द प्रोपोर्शन, द वॉल्यूम ऑफ माई, द वॉल्यूम ऑफ माई अंजलि इज डायरेक्टली कनेक्टेड विद द एरिया ऑफ माई एग्जिस्टेंस। कितना पानी डालूंगा तो ये बिल्डिंग साफ हो जाएगी, कितना पानी जमीन पे डालूंगे बिल्डिंग साफ। That is totally dependent on the area of the building, the area of the surface. वैसे ही मेरे insistence के proper clean करने के लिए मुझे कितने पानी की जरूरत है मेरे शरीर के अंदर, तो लीटर, आधा लीटर, बोतल, दो बोतल, गिलास, दो गिलास, तीन लोटा, चार लोटा छोड़ दीजिए। Natural के साथ arrangement establish कीजिए। आठ अंजलि। कहा मेरा बेटा तो छोटा है, जिसकी अंजलि भी तो छोटी है। आपने इस फेस्टिवल का नाम सुना खली, कितना बड़ा है भाई, उसकी अंजलि भी तो बड़ी है। प्रोपोर्शन, प्रोपोर्शन। तो इस प्रकार संसार के अंदर जो भी एक्टिविटी हो रही है, पृथ्वी से चंद्रमा की दूरी एक प्रोपोर्शन है, पृथ्वी से सूरज की दूरी इन द प्रोपोर्शन ऑफ द मल्टीप्लीकेशन ऑफ द 108, इसके अंदर सब प्रोपोर्शनली के संसार के राइट है। तब जाकर के हमारे ऋषियों ने कहा कृष्णों की लोगो बुद्धिमताम आचार्यवा। ये सारी की सारी दुनिया जो जिज्ञासु है, वन हु इज अ सीकर ऑफ नॉलेज, उसके लिए ये दुनिया, ये वेद और इन दोनों का टीचर परमात्मा, ये तीन टीचर्स है, तीन टीचर्स। रिलीजियस पीपल वेद का प्याज पकड़ते हैं, फिजिकल एजुकेशन वाले जगत का प्याज पकड़ते हैं, स्पिरिचुअल लोग गॉड का प्याज पकड़ते हैं। तीन प्याज। किसको पकड़ना है ये मेरे ऊपर, आपके ऊपर, choice is yours and mine। इन तीनों में फर्क क्या है? फिजिकल फैट के ऊपर चढ़ने वाला कंफर्ट को गेन करता है, केवल फिजिकल कंफर्ट, और रिलीजियस फैट के ऊपर जाने वाला कंफर्ट विद द पीस, सुख के साथ शांति को पाता है, और स्पिरिचुअल फैट पर चलने वाला कंफर्ट, पीस विद द ब्लिस। स्पिरिचुअल पैथ के ऊपर जाने वाला सुख और शांति के साथ साथ आनंद को, एटर्नल ब्लिस को प्राप्त करता है। इसलिए बहुत जरूरी है, बहुत जरूरी है हम अपनी लाइफ को धीरे धीरे ट्रांसफॉर्म करते जाए, धीरे धीरे ट्रांसफॉर्म। तो पानी पीना भी एक स्पिरिचुअलिटी हो सकती है, पानी पीना भी एक स्पिरिचुअलिटी हो सकती है। कब हो सकती है? जब आपने उसके साथ साथ वॉइस ऑफ गॉड को अटैच किया। क्या अटैच किया? वॉइस ऑफ गॉड। एंड व्हाट इट इज? नथिंग बट द वेद मंत्रास। वेद मंत्र क्या है? लोग कहते हैं गुरुवाणी, लोग कहते हैं गुरुवाणी नहीं है भैया, गुरुवाणी बहुत अच्छी है किंतु प्रभुवाणी, प्रभुवाणी
और भी तो अच्छी है ना। तो आप जो चौपाइयां बोल रहे होंगे, जो दोहे बोल रहे होंगे, वो गुरुवाणी होगी, अच्छी है। किंतु ओम भूर्भुवस्वः ओम त्र्यंबकं यजामहे ओम अग्निमीडे पुरोहितं, ये क्या है? गुरुवाणी नहीं है, प्रभुवाणी है, ईश्वरवाणी है। जब आप अपनी फिजिकल एक्टिविटी के साथ ईश्वर की वाणी को जोड़ देते हैं तो वो फिजिकल एक्टिविटी एक रिलीजियस पीसफुल एक्टिविटी के अंदर कन्वर्ट हो जाती है। ठीक, मैं खा रही हूं रोटी, किंतु ओम अन्नपते नस्य नो देह्यन्नमीवस्य, वो अन्नपते परमात्मा, अन्न मैं खा तो रहा हूं पर इसके स्वामी, इसके मालिक, द लॉर्ड ऑफ दिस अन्ना इज यू, इट्स नॉट मी। जैसे ही ये फीलिंग आ जाएगी, मेरी फिजिकल एक्टिविटी एक रिलीजियस एक्टिविटी में बदल जाएगी, मेरा ईगो, मेरा अहंकार एकदम खत्म। द्विपदे चतुष्पदे, जैसे मैं ये कहूंगा प्रभु केवल मेरे लिए नहीं, मेरे जैसे दोपहर वाले और चतुष्पदे चार पैर वाले प्राणी, उनको भी तुम अन्न देते हो, तो श्रद्धा बढ़ते हैं। तो इस प्रकार हमारे प्राचीन ऋषियों ने हमारी लाइफ को बहुत सोफिस्टिकेटेडली रिलीजियस डिजाइन के अंदर बदल दिया। अब उस रिलीजियस डिजाइन को एक स्पिरिचुअल डिजाइन के अंदर कन्वर्ट करना हमारा काम है। तो उसके लिए हमें समझना है, जब मैंने अपनी हथेली में पानी लिया तो तब मेरा मेंटल स्टेटस क्या होना चाहिए। ऑफ्टन आई ट्राई टू एक्सप्लेन द डिवोटीज, ईदर जस्ट क्लोज योर आईज and try to feel the calmness and peace of the waters that are in your palm. आपके हथेली के अंदर वो जो पानी है, उस पानी की शीतलता को, शांति को फील कीजिए अपनी हथेली के ऊपर, फील कीजिए। फिर आप कहेंगे, O God, O, this water is only the creation, but you are the creator of this water. I cannot produce this water. It's not possible. That is you who produces this water, this air, this body, these lips, my tongue, my throat, all the body parts are created by you. You are the engineer who designed this body. हम कुछ नहीं कर सकते। जब ये फीलिंग आ जाएगी और वो जो माइटीनेस, गॉड की वो जो माइटीनेस है, उसको जब हम फील करेंगे, अमृत उपस्तरणम असि स्वाहा, ओ इटर्नल गॉड, ओ अमृत स्वरूप परमात्मा, आप मेरे उपस्तरण को, उपस्तरण मीन्स जस्ट लाइक दिस कॉल्ड मैट, जैसे मेरे नीचे ये आसन है, सो दिस इज द बेस ऑफ माय बॉडी राइट नाउ, दिस इज द बेस ऑफ माय बॉडी, आई एम हेल्ड बाय दिस आसन, ये मेरा उपस्तरण है, नीचे से मेरा आधार है वो परमात्मा। वैसे ही आप मेरे जीवन के आधार को, ओम अमृत उपस्तरणम असि स्वाहा, आप मेरे जीवन के आधार को। नाउ दिस इज से ओनली वेबल, मैं केवल बोल रहा हूं उससे, दिस इज नॉट बेस्ड ऑन रिकॉग्निशन,
दिस इज नॉट बेस्ड ऑन द अल्टीमेट ट्रूथ एंड रिकॉग्निशन. मैं जस्ट जुबान से बोल रहा हूं, पर जब मैं इसको फील करूंगा देन माय एक्टिविटी इज टोटली ट्रांसफॉर्म्ड इनटू द स्पिरिचुअलिटी. अब ये स्पिरिचुअल एक्टिविटी बन जाएगी. यही पर नहीं रुकता मैं दोबारा कहता ओम अमृत अभिधानम असि स्वाहा. अभिधान मीन्स द आवरण द स्पीयर. लोग कहते मैं वातावरण में हूं. क्या कहता हूं? मैं इस वातावरण में हूं, इस एटमोस्फियर में हूं मैं. पर एक स्पिरिचुअल कहेगा मैं वातावरण में तो हूं किंतु एक नया शब्द मैं बोल रहा हूं, शायद कभी आप लोगों ने नहीं सुना होगा. वो शब्द है ब्रह्मावरण. क्या है वो वर्ड? ब्रह्मावरण. What means the aim? Avaran is the sphere. The aim is surrounding me. I am surrounded with the air according to the physical senses. But according to the spiritual senses, I am intimately sphered with the Brahma God. Brahma Varan. तो मुझे फिजिकल साइंस में वातावरण दिखाई देता है किंतु जब मैं स्पिरिचुअलिटी में भर जाऊंगा तो मुझे ब्रह्म दिखाई देगा. अभिधान मीन्स आवरण, द स्फीयर दैट व्हिच इज टचिंग मी एक्सटर्नली. बाहर से मुझे जो टच कर रहा है वो वातावरण, वो अभिधान है. आज मैं परमात्मा को कहता हूं प्रभु मेरा आधार भी आप ही हो, मेरे भीतर भी आप हो, बस एक बात ही देखने के बाद कभी खत्म तो क्या, एक प्रकार से तो शुरू भी नहीं हुई. आगे जो बात मैंने कहनी थी, ईश्वर की कृपा से फिर कभी मौका मिलेगा, आपकी नगरी में आने का मुझे अवसर मिलेगा, फिर कभी मिलेंगे. किंतु छोटी सी बात मैं कह रहा हूँ, पंडित विजयानंद जी ने एक छोटा सा भजन बनाया, मेरा बिछौना ओढ़ना हो पवित्र परमात्मा, मेरा बिछौना ओढ़ना हो पवित्र परमात्मा. बिछौना मीन्स जो हम नीचे बिछाते हैं, इट मीन्स उपस्तरणम. ओढ़ना जो हम ऊपर से डालते हैं, जो हम ऊपर से डालते हैं. आप रेल के अंदर जब एसी में जाते हैं, यू आर प्रोवाइडेड विद टू वाइट शीट्स. नॉट वन, हाउ मेनी वाइट शीट्स आर प्रोवाइडेड फॉर यू? टू. वन फॉर उपस्थानम एंड द सेकंड फॉर अभिधान. एक नीचे बिछाने के लिए, एक ऊपर ओढ़ने के लिए. तो मेरा बिछाना, मेरा ओढ़ना, ट्रेन के अंदर टू वाइट बेड शीट्स, बट स्पिरिचुअलिटी के अंदर वो गॉड वन बेड शीट. मेरा बिछौना ओढ़ना हो पवित्र परमात्मा. वो जिस मीनिंग में गाए होंगे, पर मैं कहता हूं प्रभु मेरा उपस्थान भी आप ही पवित्र परमात्मा हो, मेरा अभिधान भी आप ही पवित्र परमात्मा हो. तो समय को देखते हुए कुछ बातें मैंने आपके बीच में रखने की कोशिश की. आशा करता हूँ यू आर गेटिंग द पॉइंट्स एंड आई होप I got able to convey some of my thoughts, some of the ideologies that were given and spread by rishis in this universe to your heart. Thank you so very much. Namaste. धन्यवाद.